हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हो आप लोग? आज का वीडियो है, हम लोग जा रहे हैं अभी नामसाई। तो आज हम लोग नामसाई राइड पे चले हैं। तो आपको दिखाएंगे, वहाँ में मंदिर जाएंगे, सिंगावानी मंदिर, और वैसे जगह बहुत है वहाँ में घूमने के लिए। तो आप लोग देखते रहिएगा, मैं सब दिखाऊँगा। तो ये मेरा सेकंड ब्लॉग है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए गाइस। तो अच्छी वीडियो और नई नई लोकेशन में जाके आपको दिखाऊंगा। तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं, देखते रहिएगा दोस्तों। आज तो मज़ा आने वाला है दोस्तों। आज बहुत घूमेंगे, बहुत ज़्यादा घूमेंगे, और आप लोगों को भी घुमाएंगे मतलब वीडियो में सब दिखाएंगे। घुमाएंगे मतलब वो नहीं घुमाएंगे, लेकिन आप लोग को जितना हम अच्छा लोकेशन है वहाँ में क्या क्या है अभी सब दिखाने वाला है आप लोगों को। तो गाइस देखते रहिएगा। गाइस से बच के रहना दोस्तों। तो गाइस अभी दुकान में रुके, कुछ खा लेंगे, उसके बाद फिर जाएंगे। अभी बाइक पर मिल गया, तो अभी बाइक का मज़ा लेने अभी मज़ा आएगा। पहुंचने वाले हैं। ये चीज किसको भी खाने नहीं दे रहा है, रुकना दे रहा है। बोतल 20 ना करा बराबर dia मारने मत बाबा बंदो को ya ना करा dia mana sih dia mana kan coba lihat saya pintu dia काफ़ी गर्म है, सो फ्रिज में पानी खाना ज़रूरी है, नहीं तो सर चकरा जाएगा। Kau ini apa? Jadi nak dia tu jaga nak kan? Gak aku mau ya. Jaga ya kilo aku. एक टुकड़ा Mau bingung. वाह बिंगो तेरे मेरे এনে বিংগো খালে অসমত Bingung kale. Dia ini apa kena kale. পানি শেষ কৰিলে হ'ল। আছে এই ঘুমাটো एक मानुस भालके दिखे भालके दिखे ये आदमी ठीक से देखे, बहुत चीकू से यार, किसको भी खाने नहीं देते। हे गाइस, तो अभी हम लोग नामसाई पहुंचने वाले हैं, और ना धूप है और ऊपर से ये राइडिंग चाहिए। सो गाइस देखते रहिएगा। अब हम पहुंचने वाले हैं, जस्ट 10 या 15 मिनट्स में पहुंच जाएंगे। सो उसके बाद दिखाएंगे आप लोग को। सो देखते रहिएगा दोस्तों। अभी फिर चलते हैं यहाँ से, चलिए।
नामसाई से उस पार टेंगा पानी जाने नहीं मिला, सो आप लोग को दिखाने नहीं मिला। सो आई एम सो सॉरी गाइस, कुछ प्रॉब्लम की वजह से घर में प्रॉब्लम हुआ है, सो फिर मैं अभी घर जा रहा हूँ। सो आप लोग को दिखाने नहीं सका नामसाई टेंगा पानी का लोकेशन, वहाँ का गोल्डन टेम्पल आपको दिखा नहीं सका। सो नेक्स्ट टाइम फिर जाएंगे। सो दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, इस बार तो जाने नहीं मिला, तो नेक्स्ट टाइम ज़रूर जाएंगे। सो चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइस, बाय बाय।